सर्दियों में बार बार सर्दी की समस्या बढ़ रही है? देरी न करें, यह नॉर्मल नहीं है। यदि आप या आपका बच्चा बार बार सर्दी या छींक आना, खांसी, घरघराहट या सांस लेने में दिक्कत, सीने में जकड़न या फेफड़ों की समस्या, त्वचा की एलर्जी या फूड इंटॉलरेंस, तो इंतजार न करें। आज ही हमारी क्लिनिक में विजिट करें। एलर्जी एंड एस्थमा ट्रीटमेंट सेंटर में अनुभवी और विशेषज्ञ डॉक्टरों से सही इलाज पाएं।